आपको भी अपने मोबाइल पे रिंगटोन सेट करना है या फिर मूविंग वॉलपेपर, तो मैं आपको ऐसी ट्रिक बताना चाहता हूँ जिससे आप अपने मोबाइल पर जब आप डाउनलोड करने के बाद जब आप इस एप्लीकेशन को खोलेंगे तो आप कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आप यहाँ पे देखिए वॉलपेपर भी आप सेट कर सकते हैं, वीडियो वॉलपेपर, रिंगटोन, आप सब चीज़ जैसे आपको दिखा देता हूँ। रिंगटोन पे आपको यहाँ पे एक से एक तरीके का रिंगटोन मिलेगा, आप जिस भी चीज़ का रिंगटोन चाहें आपको मिल सकता है इस पर। सो आप यहाँ पे सर्च करेंगे, एम्पलीफायर का मैं आपको दे देता हूँ। एम्पलीफायर सर्च कर रहे हैं तो मैं आपको सर्च किया एम्पलीफायर, तो आप यहाँ पे रिंगटोन 136 है, वॉलपेपर 15 है, तो इस रिंगटोन पे आप क्लिक करेंगे। रिंगटोन में जब आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे प्ले करके आप कोई भी गाना सुन सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। बस उस पर इस तरह क्लिक करेंगे, यहाँ जो थ्री डॉट्स है, थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट्स पे मत क्लिक करिए, मतलब जो आपको गाना अच्छा जैसे अच्छा लगे इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे सेट का ऑप्शन देना है, जब सेट करेंगे यहाँ सेट रिंगटोन, बस आप सेट रिंगटोन कर देंगे तो आपका रिंगटोन सेट हो जाएगा। सो थैंक्स मेरे फॉर वॉचिंग माई वीडियो। सो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट जरूर करें।